दोस्तों, आज इस लड़की की किस्मत ऐसी बदली कि इसके घर वालों को पता चला तो वे खुशी से फूले नहीं समाये। दरअसल ये लड़की बहुत बड़ी कलाकार है। ये कोई भी आसानी से बना देती है। इसके चर्चे बहुत दूर दूर तक मशहूर हैं। इसी के चलते जैगुआर कंपनी के मालिक को इसके बारे में पता चला तो उसने अपने मैनेजर को लड़की के पास भेजकर कहा कि मेरी कंपनी जैगुआर का एक चश्मा और बॉक्स बनाकर दो, अगर बना दिया तो आपको एक जैगुआर गाड़ी गिफ्ट में देंगे। तो लड़की बहुत खुश हुई और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया और उसके लिए जैगुआर कंपनी का चश्मा बनाने लगती है। यकीन मानो दोस्तों, अपने इससे पहले ऐसा चश्मा इससे पहले कभी नहीं देखा होगा, लेकिन उसे देखने से पहले पापा के लिए तो सब लाइक करते हैं। देखते हैं आज अपनी माँ के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करता है। जो भी अपनी माँ से प्यार करता है वो कमेंट में आई लव माँ लिख दो। और ये क्या, इसने तो इतना मस्त जैगुआर कंपनी का चश्मा बनाकर तैयार कर दिया।